हेलो गाइस, मेरी वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। आज हम खेले मॉड पिट वाला गेम। तो सबसे गाड़ी को पीछे पड़ गया है। नंबर आपको दिख रहा ही होगा ऊपर, ज़ॉम्बी का नंबर होते हैं। बंद करते रहे, थोड़ा देर आराम करते हैं यहाँ पर। तो बाइक चलाते क्या हो रहा है? कौन पिट रहा है भाई? अबे चल एक मतलब कहाँ यार, आज इतना मेहनत से फाइट आ गई पूरी। छोटी सी गेम आ गई है। ये ले ये दोनों अटैक हुआ। इतना दिन इतना अभी मजा मार फिर मारते और मजा आएगा। पैसे सब ठॉक पड़े। बूम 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 इसे गला अटक रहा है। आ गया हूँ मैं। अरे भाई कुछ क्या पिट आ रहे हैं। फिर आ जाओ अटैक करने को फ्री मिल जाएगा। ये ज़ॉम्बी क्या कर रहा है? ए मार दूंगा ना गोली चिद्दा में तेरा छिद्र में तेरा छिद्र बम वाले को उड़ा देता हूँ। मैं तो इसको मारता हूँ फटाफट। बम फेंको, बम आखिरी कार जालों में जाला। मैं कब से जाला बुन कर रखा था इसके लिए। ये ले वाइट हो चुकी बड़ी। सामने बड़े एक दो जिंदा है। भाई इसके तो ज़ॉम्बी खेलेंगे तो फिर दुखता हूँ। बाइक लेकर बाइक कहाँ है? फिर बम देता हूँ। इसमें बहुत सारी गोली बजट भाई गोली चला चोर। अरे सारा चोर आता है मेरे पीछे।
अरे भाग भाग, अरे भाग गया। और कर लिया है साल लेने। अब पैसा याद देना पड़ेगा। ठीक गरीब बन गया मैं फिर से। अरे अब तुम क्या करोगे अगर तुम्हें बिना पैसे रात छोड़े काम छोड़ दिया पुलिस वाले ने इसको। साला चोर मेरा पजेडी गिरवा। वो पैसा भी नहीं दे मेरे को पूरा। गनों तो गनों मिल जाएगा। अच्छा इतना ही सुनना। चलो हम लोग आपको दिखाते हैं। मैं छुपता हूँ। अरे यार गाड़ी भी खींची करता हूँ स्कूटी यार। गाड़ी वाला आया है न्यू स्कूटी। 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 गाड़ी वाला आया है न्यू स्कूटी लेकर, जिसके पीछे टायर आता है। गाड़ी की स्पीड 72 किलोमीटर से रफ्तार, जिसका नाम है मीटर। तो आगे मीटर को ले गया। चलो जल्दी से यहाँ पर इसको चला देते। इसमें बूस्टर भी नहीं देता है। ठीक कौन सी गाड़ी है? ठीक ही कबाड़ में दिया है गाड़ी का पीछे वाला सीट फूट चुका है। ये लोग तो कबाड़ है ना, तो बाजारे को गुजर रहे हैं। आराम आराम से आराम से आराम से जो आ रहा आओ मिलने। तो जल्दी से आ चुका हूँ मैं। अब इसका कौन बहुत खेल है हर तरफ से। जल्दी आ गई। जल्दी आ रही गाड़ी। ये देखो मैप से। अरे मैप तो दिखाओ कम से कम कहाँ पर ये लोग भाई साहब जी। यहाँ से टिप कर आया हूँ मैं। हाँ बहुत सी जगह पर भाग रहे हैं ये लोग। साले चले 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 साली साले साली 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 साली। आगे क्या? आगे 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 फटाफट आ जाओ। हम सबको दवाई मिल जाएगी अपनी। क्या स्लो मोशन हुआ है। तो बम फेंकते हैं यहाँ पर। देखो तो आज के लिए वीडियो यही